तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल वेबटेक क्लासेस। दोस्तों आज इंग्लिश टाइपिंग कोर्स का पीए क्लास 4 वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि टॉप रो और होम रो। ठीक है, टॉप रो और होम रो से रिलेटेड जितने भी वर्ड्स हैं इनको आज हम लोग टाइप करना सीखेंगे। पिछली वीडियो में हमने सीखा था दोस्तों टॉप रो में जितने भी लेटर्स हैं क्यू से लेकर पी तक। ठीक है, इसको हमने कैसे आपको इस पर हाथ को सेट करना है अपना और किस तरह से आपको टाइप करना है मैंने आपको सिखाया था ये पिछली वीडियो में। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को जाके आप एक बार जरूर देख लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी हो। ठीक है, और यहाँ पर आज हम लोग टॉप रो और होम रो इन दोनों से रिलेटेड हम लोग वर्ड को टाइप करने वाले हैं। तो देखिए आपको कैसे आपने हाथ को सेट करना है। सबसे पहले तो आपको होम रो पर अपना हाथ को सेट कर लेना है ASDF, इसके बाद सेमीकोलन LKJ। ठीक है दोस्तों, इस तरह आपको सेट कर लेना है। और इसके बाद दोस्तों इसमें से जितने भी वर्ड है, जैसे मान लीजिए मैं कुछ वर्ड को आपको बताता हूं कि किस तरह से आपको टाइपिंग करना है। जैसे मान लीजिए दोस्तों मुझे डॉग टाइप करना है, तो देखिए यहाँ पर मेरा इस जो फिंगर है इस पर मेरा डी पर है, तो इससे हम डी प्रेस करेंगे, डी। इसके बाद दोस्तों अब हमारा ओ प्रेस करना है, तो ओ प्रेस करने के लिए देखिए हमारा ये जो फिंगर है ये अभी हमारा एल पर है। ठीक है, तो इसको एल पर आने देंगे और यहाँ से इसी फिंगर्स को हम ले जाएंगे ओ पर, तो ओ। इसके बाद फिर से इसको वापस आपको इसी फिंगर पर लेते आना, होम रो पर लेते आना है। इसके बाद दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट है वो है जी। तो इंडेक्स फिंगर देखिए जी हमारा यहाँ है, तो ये इंडेक्स फिंगर लेफ्ट वाला, इसको यहाँ पर आपको लेते आना, जी प्रेस करना है। ठीक है, तो इस तरह आपका जो हो जाएगा डॉग। ठीक है, अब दोस्तों जितने भी वर्ड है इसी तरह आपको प्रैक्टिस करनी है। मतलब जो भी आप वर्ड को प्रैक्टिस जो यहाँ पर लिखेंगे टाइप करेंगे उस पर आपको जो उंगली ले जानी है, फिर आप वापस आपको उंगली होम रो पर ही लेते आनी है। ठीक है, मैं आपको कुछ और भी वर्ड यहाँ पर टाइप करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे फास्ट टाइप करना है, ठीक है, FAST। तो इसके लिए क्या करना है, देखिए यहाँ पर F मेरा इंडेक्स फिंगर है, F, इसके बाद मेरा ये फिंगर A, इसके बाद मेरा S यहाँ पर है, S, इसके बाद अब देखिए T हमारा कहाँ पर है, T हमारा टॉप रो पर है, तो इस इंडेक्स फिंगर को हमको यहाँ पर ले जाना है, T दबाना है। ठीक है, फास्ट, और फिर यहाँ F पर वापस लेते आना है। मतलब जो भी आपको ऊपर का जो भी जितने भी लेटर्स हैं इनका अगर जब भी आपको यूज होगा तो सिर्फ आपको फिंगर्स को वो ले जाना है और फिर फिंगर्स को वापस लेते आना है। ठीक है, जैसे मान लीजिए मुझे पी की जरूरत है तो पी पर इसे क्लिक किया और फिर यहाँ पर वापस लेते आना है। ठीक है, अब दोस्तों जो आपको सहूलियत हो, अगर आपको जो भी फिंगर आपका ऊपर जल्दी पहुंचा हो, क्योंकि डिपेंड करता है कि किसी की उंगलियां छोटी होती हैं या बड़ी होती है, तो उस पर जिस पर भी डिपेंड करता है तो आप उस हिसाब से उन उंगलियों को ऊपर ले जा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखेंगे ये उंगलियां उधर नहीं जानी चाहिए और ये उंगलियां उधर नहीं जानी चाहिए। आप एक अंदाज कर लीजिए, ठीक है, कि जिससे रिलेटेड है कि यहाँ पर अगर आपका UYPO ये सब जितना भी वर्ड है POIU, तो इस पर आपका जितना भी वर्ड है तो इसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप ऐसे ले जाइए या O पर ले जाइए। ठीक है, यहाँ से आप W पर ले जाइए या E पर ले जाइए, फिर वापस आप होम रो पर आपको अपना हाथ को सेट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको सीधे कंप्यूटर स्क्रीन पर ले चलता हूँ और मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि आपको कौन कौन से वर्ड टाइप करने हैं। तो दोस्तों हमने अपने कंप्यूटर में नोटपैड को ओपन कर लिया है। आप चाहें तो वर्ड पैड, MS वर्ड, जिसमें आप चाहें उसमें टाइपिंग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें तो आपको सिर्फ टेक्स्ट ही टाइप करना है। अब सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, होम रो जब मैंने आपको बताया था, होम रो पर आपको अपना फिंगर्स को सेट कर लेना है, ASDF सेमीकोलन LKJ, जैसा कि आपको पिक्चर में दिख रहा होगा। इस तरह आपको हाथ को अपने कीबोर्ड पर बैठा लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको जो वर्ड टाइप करना है उसको मैं बता देता हूं। पहला वर्ड है DOG, इसके बाद थंब से आप देंगे स्पेस LOW स्पेस FOR स्पेस HOW स्पेस OUR स्पेस HUGE स्पेस ROAD स्पेस PAST स्पेस LAST स्पेस LESS स्पेस FAST स्पेस THEY। अब चाहें दोस्तों आप यहाँ से जो आपका सेमी कॉलन पर आपका जो फिंगर है इसी पर आप लाके यहाँ से इंटर प्रेस करते थे। मैंने आपको दूसरी क्लास में आपको ये बताया था, ठीक है।
और इसके बाद देखिए दोस्तों नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है GROW स्पेस HELP स्पेस RISE स्पेस ALSO स्पेस LIKE स्पेस TAKE स्पेस GROW स्पेस WERE स्पेस RATE स्पेस WAYS स्पेस FAIR। उसके बाद आप इंटर प्रेस कर दीजिए ताकि आपका पैराग्राफ चेंज हो जाए। STEP स्पेस POOR स्पेस LOOK स्पेस PLAY स्पेस JULY स्पेस GOES स्पेस WORK स्पेस TYPE स्पेस KEEP स्पेस GIRL स्पेस FIRST। तो देखिए दोस्तों हमने इतने वर्ड को टाइप कर लिया है, ठीक है। इतने वर्ड को आपको प्रैक्टिस करना है। एक बार मैं आपको इसको इंटर करके थोड़ा एक पैराग्राफ में दिखा देता हूं ताकि आपको देखने में आसानी हो सारे वर्ड्स को। ये देखिए दोस्तों मैंने इसको सीधा कर दिया, ठीक है, आपको ये देखने में आसानी होगा। अब दोस्तों आपको डेली यहां से लेकर यहां तक एक सेट होता है, ठीक है। डेली आपको 3 से 4 सेट प्रैक्टिस करना है और डेली 1 से 2 घंटा अगर आप करते हैं, है ना, बीच बीच में आप थोड़ा रेस्ट लेके करेंगे तो आपको आसानी होगा, ठीक है। थोड़ा मतलब आपको प्रॉब्लम फील नहीं होगा तो आपको आसानी होगा टाइप करने में। तो आप ऐसे 1 घंटा आप सुबह कर लीजिए और 1 घंटा शाम कर लीजिए, इस तरह प्रैक्टिस बना लीजिए और 3 से 4 सेट इसको आप प्रैक्टिस कीजिए। अब दोस्तों इसमें हमने जितने भी वर्ड लिखे हैं ये आपको टॉप रो के हैं और होम रो के, सिर्फ यही आपको 2 रो यूज करना है, एक टॉप रो एक होम रो। इसी से रिलेटेड आपका जितना भी वर्ड है मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इसको आप पहले होम रो और टॉप रो को पूरा हाथ बैठाइए, ठीक है, जैसे मैंने आपको पहले बताया इस तरह करके आपको हाथ बैठाना है। जहां जहां आपको इंटर प्रेस करना है तो जो आपका फिंगर सेमीकोलन पर था उसी का आपको यूज करना है इंटर के लिए, ठीक है। आपको हाथ को ऊपर नीचे नहीं करना है, ठीक है। ये नहीं कि आप ले जा रहे हैं टॉप रो पर फिर पूरा हाथ लेके आ रहे हैं होम रो पर, ऐसा नहीं, आपका पूरा हाथ होम रो पर ही रहेगा। सिर्फ जब वर्ड टॉप रो की जरूरत पड़ेगी, जिस लेटर की आपको टॉप रो की जरूरत पड़ेगी उस पर आपको अपना फिंगर ले जाना है, फिर वापस आपको होम रो पर ही आ जाना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना होम रो और टॉप रो से रिलेटेड जितने भी वर्ड्स हैं इनको टाइप करना, ठीक है। आप इसको डेली प्रैक्टिस कीजिए और अब आपका स्पीड भी काफ़ी बढ़ने लगेगा, क्योंकि अगर आपने पहली क्लास को अगर प्रैक्टिस किया है अच्छे से तो आपका प्रैक्टिस भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आप डेली इसको प्रैक्टिस कीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और टाइपिंग स्पीड भी अब आपकी बढ़ने लगेगी। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग मिलते हैं सीधे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।